जब तक अंदर से ये आवाज आती रहेगी, ये मेरा है, वो मेरा है, ये मेरा नहीं है, वो मेरा नहीं है, तब तक तुम बंधन में हो। मैं, मेरा, तेरा, ये केवल शब्द नहीं है, ये तुम्हारे अहंकार के धागे हैं जो तुम्हें बार बार जन्म, दुख और मृत्यु के जाल में लपेटते हैं। मोक्ष मृत्यु के बाद नहीं है, मोक्ष तो तब है जब जीते जी इस मैं के भाव से छुटकारा मिल जाए। मैं मिटते ही वो हो जाओगे जो हमेशा से है और हमेशा ही रहेगा।